हाय नमस्कार दोस्तों। जैसा कि आप लोगों को मालूम है, हमारा चैनल है मल्टीप्लेक्स एंटरटेनमेंट। तो हम इसमें अनेकों प्रकार का डिस्क्रिप्शन देते हैं आप लोगों को, और समय समय पर अनेक तरह की चीज़ें डालते हैं। आज आप लोगों के लिए एक नया नुस्खा लेकर के आया हूँ, जो कि रेनी सीजन में काफ़ी लोग डॉक्टरों को विजिट करते हैं और काफ़ी परेशान रहते हैं। तो टेकिंग दैट इशू, ये आज मैं जो आपको नुस्खा बताने जा रहा हूँ वो कफ से रिलेटेड है, क्योंकि मोस्टली लोग रेनी सीजन में कोल्ड, कफ आदि चीज़ों से अधिक परेशान रहते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, यदि आप कफ से ज़्यादा पीड़ित हैं, आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, तो आप एक ये दवा है जो कि आप लोग देख रहे हैं, और इसको आप जूम करके भी देख सकते हैं, जिसका नाम है कैम्बिहेल। कैम्बिहेल ये कैप्सूल होती है, और इसको सिर्फ 2 टाइम लेना है, सुबह और शाम। और ये जो सेकंड दवा है, लोविन लोविन, इसको आप लेंगे, इसको 3 टाइम लेना है। तो ये मेरा वादा है आपसे कि कैसी भी खांसी, किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो, जो कि आप लोग क्लियर देख पा रहे होंगे, नारेट किया हुआ है, देखिए, न्यू ऑरेंज। और इसको लेना कैसे है वो भी मैं आपको प्रैक्टिकली एक बार प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूँ। प्रैक्टिकली इस दवा को कैसे यूज करना है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। इसके लिए और एक ये रोटावेटर चाहिए, क्योंकि इसमें वो कैप्सूल जो होती है राउंड करती है। इसको ऐसे ओपन करते हैं, ऐसा, ये ओपन हो गया, और उसके बाद इसको खोलते हैं, इसमें से सिर्फ एक दवा निकालनी होती है। ये है वो कैप्सूल, जिसको हम ऐसा लगाते हैं, ये लगा दिया। लगाने के बाद इसको ऐसे फिट करते हैं, ये देखिए गौर से, ये फिट हो गया। और इसके नीचे के पोर्शन की यूं घुमाते हैं, कैप्सूल नीचे तक आनी चाहिए, और उसके बाद ये कट होता है। कट होने के बाद कैप्सूल देखो इसमें नीचे आ जाती है। इसको सिर्फ 10 टाइम्स आपको इनहेल करना है। इनहेल मीन्स आपको इसको अंदर की तरफ खींचना है, ऐसा, इस तरह से आपको 10 टाइम्स करना है। 10 टाइम्स करने के बाद ये फर्स्ट शाम और सुबह, और ये जो दूसरा है ये टेबलेट लोविन, न्यूलोवेन, इस टेबलेट को भी इसी तरह इस में फिट रोटावेटर में फिट करके आपको सिर्फ 10 टाइम्स एक टेबलेट को यूज करना है, लाइक दैट। अगर आपके अंदर फेफड़े में या किडनी में कैसा भी प्रॉब्लम, तो सर्दियाँ
इसका इलाज करने से, इस नुस्खा को यूज करने से आप पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएंगे। आप सब लोगों के लिए ही मैं ये वीडियो पेश कर रहा हूँ। यदि आपको कोई कन्फ्यूजन हो, यदि आपको कोई बात न समझ में आए, तो आप लोग हमें मेल कर सकते हैं, जिससे मेरी यही कामना है कि आप लोगों का हेल्थ स्वस्थ रहे, आप लोग अच्छे रहें। इसी के साथ थैंक यू सो मच। यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करो। ये सभी के लिए है, अवेशम फॉर द एटमॉस्फेयर, ऑल ह्यूमन। थैंक यू सो मच।